21st century is witnessing a dramatic imbalance. Global water use skyrocketed, outpacing population growth by more than double. Today, this harsh reality confronts populations across the globe. From the ancient metropolis of Rome to the bustling centers of Cape Town, Lima, Chennai, Bangalore, and many more cities, water rationing has become a way of life. Water crises have risen in prominence, consistently ranking among the top 5 global risks by impact, according to the World Economic Forum. Droughts fueled the worst humanitarian crisis, displacing 20 million people in Africa and the Middle East as food shortages and conflicts erupted. India's northern plains are one of the most fertile areas in the world. Yet today, communities regularly clash over water scarcity, a desperate fight for survival in a region classified as extremely high in terms of baseline water stress, according to the WPS Water Peace and Security Map. Our journey begins in the Chambal, a geographical and cultural tapestry woven across north-central India. This region, nestled along the Chambal and Yamuna rivers, stretches across southeastern Rajasthan, southwestern Uttar Pradesh, and northern Madhya Pradesh. Here, the human story unfolds, a narrative of the ever-present struggle for water, conflict, migration, and a struggle with profound implications for peace and stability. इसमें कोई दो राय नहीं कि दशकों से चंबल क्षेत्र पानी की कमी से जूझ रहा है, जिसकी वजह से सभी समुदाय गरीबी और अशांति के दुष्चक्र में फंसते जा रहे हैं। लेकिन आज मैं आपके सामने जब यहाँ पर बैठा हूँ, तो मेरे पास आपके साथ साझा करने के लिए एक बदलाव की कहानी है। पहले हम फरार रहे, सब डकैत रहे, तो इच्छाएं पूरी तो करनी पड़ेंगी, चाहे वो कब प्रकार से करो, या बुरे धंधे से करो, या कब धंधे से करो, कैसे भी करो। खेती का क्षेत्र हमारे पास एक 50 बीघा जमीन है। हमारे पास पानी नहीं था, पैसा नहीं था, जीवन नरक में था, डर था। People have been through this pain for years. Chambal Valley. Just hearing this name brings to mind dacoity, looting, bloody struggles, and other criminal incidents, the noise of which seems to echo in everyone's ears. Where the cries of starving, innocent children echo, the tears of helpless women express their pain, and the anger of wandering youths frustration in every corner. The reason for this horrific scene was not the crime happening here, but the water disappearing from this area. हम मानते हैं कि पानी इस धरती पर शांति ला सकता है, यह संघर्ष और पीड़ा से मुक्त भविष्य का मार्ग प्रशस्त कर सकता है, लेकिन हम यह भी जानते हैं कि यह पूरी यात्रा हमारे अकेले से नहीं होगी। इसके लिए हमें पूरे समुदाय के सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता होगी। ये चंबल का राजस्थान धौलपुर जिले का बाड़ी बसेड़ी क्षेत्र है। यहाँ पास का एक गांव है नाहरपुरा, वो पूरा गांव माइनिंग के कारण त्रस्त हो गया था, तबाह हो गया था। जब कुछ उनके पास रोजी रोटी नहीं रही, खेत में पानी नहीं रहा, तो बस बंदूक लेके घूमते थे, मरते भूखो मरते क्या ना करते। जैसे कि बागी बना या डकैत बना या खानों में काम करने के लिए गया। अगर वहाँ के लोग खानों में काम करते हैं तो सिलोकोसिस बीमारी हो जाती है। सिलोकोसिस बीमारी जो है 25 से 30 साल की उम्र में या तो आदमी मर जाता है या पूरी जिंदगी वो दवाइयों पर निर्भर रहता है। The Chambal Valley, where flow the Sherni and Parvati rivulets. These rivulets irrigate the lives of around 108 villages of districts of Dholpur, Karauli in Rajasthan. But many years ago, when the water of these rivers dried up, life seemed to come to a halt. Fields turned barren, livestock started to perish, people were displaced, jobs disappeared, and hunger engulfed everyone. Fearing the loss of their loved ones,
The youth took up arms. The entire Chambal trembled with looting, plundering and dacoity. आज हम जिस एरिया की बात कर रहे हैं वो धौलपुर करौली है और इस एरिए के कुछ गांव में जो सबसे बड़ा कष्ट होता है वो महिलाओं की ज़िंदगी में आता है। पत्नी बच्चों का पालन करे या पानी लाए या उस अपने पति की दवाइयों की व्यवस्था करे। जवानी में 25-30 साल में ही विधवा हो जाती है, या तो उनको दूसरी शादी करनी पड़ती है या फिर पूरी ज़िंदगी अकेले रहना पड़ता है। जब खड़कती थी बंदूकें। वाटरमैन राजेंद्र सिंह, फाउंडर ऑफ तरुण भारत संघ, हैज बीन वर्किंग ऑन वाटर फॉर डेकेड्स। ही एंड हिज टीम सेट आउट टू रिस्टोर वाटर इन द चंबल वैली। तरुण भारत संघ स्टार्टेड कनेक्टिंग पीपल इन करौली एंड ढोलपुर विथ वाटर। Tarun Bharat Sangh started the construction of traditional water conservation structures in various places to collect rainwater. The youth, who were compelled to tread the path of crime, were shown a new path of fearlessness and happiness. हम तो पिछले 40 वर्षों से यही कर रहे हैं कि जल से दुनिया में शांति कायम हो सकती है, जल से ही दुनिया को तीसरे विश्व युद्ध से बचाया जा सकता है, जल के काम से ही दुनिया को विस्थापन मुक्त और आपदा मुक्त बना सकते हैं। ये नदी सूख गई थी, सारे युवा अपना हथियार लेके, बंदूक लेके सब घूमते रहते थे, एक भी आदमी का मन ना पानी के काम में लगता था ना प्रकृति के प्यार में लगता था। वो जो हजारों युवा थे उन्होंने ही अब इस नदी को पुनर्जीवित करने का काम किया। और ये काम इसलिए हो सका क्योंकि उनके अंदर प्यार बढ़ा इस पानी के काम से और उनको विश्वास हुआ कि ये जो पानी का काम है ये उनकी ज़िंदगी को बदल सकता है। हमारा मानना है कि बड़े पैमानों की परियोजनाएं इस समस्या का समाधान नहीं है। हमें समुदायों के ज्ञान के साथ काम करने, वर्षा जल संचयन के लिए प्राचीन जोहड़ों, पोखर, पगारे और जो उनका जो पुरातन जल विज्ञान है उसको पुनर्जीवित करने की आवश्यकता है। यह सिर्फ ढांचे बनाने का काम नहीं है, यह जल संरक्षण की संस्कृति, स्वामित्व की भावना को पुनर्जीवित करना और समुदायों के उनके जल संसाधनों का प्रबंधन का अधिकार देना उसका काम है। After the rains filled these ponds, water flowed into the wells, bore wells and rivers, and life rejuvenated once again. Barren lands started disappearing, greenery began to spread, farming started flourishing, animal husbandry improved and opportunities for employment started to emerge. Tarun Bharat Singh ki kahani samudaya, sahyog aur paramparik gyan ki shakti ka praman hai. यह आशा की एक किरण है जो कि पुनर्स्थापित करने के लिए एक मॉडल भी है। जल सुरक्षा केवल एक इंजीनियरिंग समाधान नहीं है, यह सामूहिक योगदान और मानसिकता में बदलाव की पूरी एक प्रक्रिया है। साथ में मिलकर हम न केवल राजस्थान बल्कि पूरे विश्व के लिए जल सुरक्षित भविष्य का निर्माण कर सकते हैं। When water returned to Chambal, even those who were lost in the darkness of crime found their way back. They abandoned their guns, picked up plows again and started cultivating the land without fear, with dignity, to build a better future for themselves and their families. पहले जहाँ डर और भय का माहौल था, आज ये लोग प्रेम और सौहार्द भाईचारे के साथ रह रहे हैं और ये लोग अपने बच्चों को शिक्षा देने का काम कर रहे हैं। ये घर पर ही रहते हैं शांति से। पशुपालन में भी इन लोगों ने बहुत बड़ी वृद्धि की है। पहले एक फसल लेना भी बहुत दुर्लभ था और वो बरसात के वर्षा पर आधारित था। आज ये लोग तीन फसल लेते हैं, रवि, खरीफ और जायद, तीनों फसलों में लेकर के ये लोग अपने जीवन को चलाने का काम कर रहे हैं। इनको काम अच्छा लगे हो तो अपना गलत काम छोड़ के हम इनके काम से जुड़ गए। दीपावली में पानी नहीं देते जो अब मतलब मई तक जून तक पानी रह भी लग गए। हमारे अंदर से कुछ डर था, वो डर भी निकल गया, हमें सुधार आ गया।
हमारे बच्चों में भी सुधार आ गया। तो हम पैसा भी लगा रहे हैं, उस जमीन को भी बना रहे हैं और जमीन में तो पैदावार ही कर रहे हैं। जीवन अब बहुत बढ़िया सुरक्षित जीवन है सब। पानी हमारी, पानी से हमारी भूख मिट गई। जमीन तो उनके पास पहले से बहुत थी लेकिन पानी नहीं था, इसलिए पानी आया तो जमीन की वैल्यू बढ़ी और जमीन की वैल्यू बढ़ी तो युवाओं को रोजगार मिलना शुरू हुआ। तब युवाओं ने बंदूक छोड़ के पानी का काम और खेती का काम शुरू किया। पानी सिर्फ जीविका का स्रोत नहीं है, यह शांति का उत्प्रेरक भी है। चंबल क्षेत्र में जब कहाँ पानी नहीं था तो वह पूरा इलाका संघर्ष और हताशा का प्रतीक था, लेकिन जब हमने देखा प्रत्यक्ष रूप से कि जब पानी वापस आता है तो उसके साथ सुख आता है, समृद्धि आती है और शांति भी आती है। There are several families living in villages who are now living harmoniously due to the efforts made by Tarun Bharat Sangh. The same hands that once picked up weapons to feed their children and families are now engaged in agriculture to feed them. डराने गांव का तो लूट मारो, खाने बंद कर देते, गाड़ी रुकवा देते, तो कैसा वो तो बेसब गंदा गांव तो गंदा ही है। पूरा परिवार है नहीं काका, वो सब तब सुखा दे अकेले डांग डोलो करते, तो वो तो कहते बने घर वाले बच्चा बच्ची पूरा परिवार समझ लिया बाबा सो गए तब कहा शांति ऐसा ऐसा हो गया। पानी की सुविधा है गई, सांस तनते बिनते सुबह मिलेगा बाबा मैंने तुम सब चीज़ हर एक चीज़ को सिरक आते हर एक चीज़ तो कैसा सुविधा मिली है तो वहाँ का है रब्बा सरसों गेहूँ और चना फना ऐसे कर लेते हैं और भैंस मवेशी रा खाते हैं फिर चना वहाँ हराई फराई तो बात है बने टाइम पास बढ़िया है। और मैंने बच्चे ने बाहर पढ़ाई लिखा भैया सो तो बड़ो पाओ जब आ रहा हूँ तो शांति देव बने घर रह रहे सवेरे के समझा तक कोई दिक्कत नहीं आकर। Not only the youth of the village but also the women have become self-reliant with the arrival of water. The women of Maharajpura village understand the importance of water because when there was no water, they only had problems to deal with. तो पानी नहीं था तो पानी की वजह से सारी प्रॉब्लम होती, बच्चे भी पढ़ लिख नहीं पाते और हम भी खुद भी सही अच्छा खाना नहीं खा पाते, अच्छे कपड़े भी नहीं पहन पाते। पशु नहीं था तो पशु क्यों इसलिए नहीं रखते कि नाज अपने लिए भी खाने के लिए नहीं होता, बच्चों के लिए भी नहीं होता तो कहाँ से रखेंगे। अब तो चार चार छः छः हम भैंस गैया बकरी रखने लगे तो फिर सब से हमें दही दूध और काफ़ी खाते हैं, फिर बचता है तो उसे हम बेच देते हैं तो पैसा भी आ जाता है। बच्चे पहले अनपढ़ भी डोलते, क्यों पढ़ाने के लिए पैसा नहीं था और सुविधा नहीं थी कोई, तो कहाँ से जाएंगे पढ़ाए कहाँ भेजेंगे। अब तो हम जयपुर करौली कहीं भी जहाँ मन करे जहाँ भी भेज सकते हैं बच्चे। People could not believe that rainwater could be also collected and stored in such a hilly area. कुआ नहीं, बिजली नहीं, हमारे को पानी को कोई साधन नहीं आने, हम तो पहाड़ी इलाके पहाड़ में बस रहे हैं समझो। पहले कुछ धानी करते तो धानी सूख जाती था, क्यों बरसा पोखर है नहीं, कुछ पानी रुको नहीं होते, तो पानी रुके तो बहुत सुविधा है गई साहब। पानी बचाए फुहारे वो लगाए के खेती में पानी देते था, पानी अति नहीं है कत्ते साहब, कुछ पोखर रुकवा ले तो पानी बरसात हो तो पानी रुक गो तो मन को आगे घूमने दे गई साहब तो पानी तो खेती है रही है। Bhuri Singh is also counted among those youths who were wandering away from their families in the ravines of Chambal. Water brought him back too. Now he practices farming and fisheries. ये संस्था से हमारे लिए ये तालाब बन गया, तो यहाँ से हम इनों से जुड़ गए, बढ़िया काम धंधा हो रहा है इस पानी के बारे में। यहाँ से हमारे कम से कम 40-50 बीघा जमीन की पैदावार अच्छी फसल होती है, बहुत अच्छा बदलाव आया है हमें हमारे बच्चों। ये मच्छियों को बीज डाला है हमने तो ये कम से कम मतलब थोड़े पैसे का आया है बीज, अब ये बड़ा हो जाएगा एक साल बाद, तो एक साल बाद में फिर इसकी बहुत बड़ी वो हो जाएगी तो वहाँ में 1-2 लाख रुपये हमारे लिए बचत हो जाएगी। तो बात है अपने बच्चों का मतलब आगे का भविष्य, पढ़ाई है लिखाई है अरे खर्चा पानी है, तो इससे कुछ मिल जाएंगे। There are thousands of stories of men like Bhuri Singh who live fearlessly and are now working for water conservation on their land and creating new employment opportunities in their villages. बिल्कुल कुआ फुआ बिल्कुल सूखे रहते तो फिर इससे क्या है कि पानी कुओं में बोर में सब ऊपर आ गया था, उससे अच्छी गांव में उन्नति हुई है, अच्छी पैदावार होने लगी है, उससे क्या है आनंद लग गया और बिजनेस बढ़ गई है, इससे दूध का भी काम हो रहा है। मैंने अब की बार अब तक होरी तक 1.5 लाख रुपये का दूध बेचा है। वहाँ मजदूरी करते थे, वहाँ पर क्या है कि 10-12 घर का महीना मिलता था, वो पैसे से हमारे घर का गुजारा करते थे। अभी जब पानी हो गया उसके बाद में बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है,
आराम से यहीं पे बढ़िया पैदावार होती है, बढ़िया सब कुछ होता है। साल में 2-3 लाख रुपए का हो जाता है पैदावार। गाँवों में जा रहे हैं और हम एकत्रित करके गांव के लोगों को उनको बता रहे हैं कि हमें पहले गाली सुननी पड़ती थी, प्लान करते थे उस टाइम गाली सुनने को पड़ती थी, वो हमें अब नहीं मिले, हमें हुए हमारा सुधार हुआ है, ऐसे ही आपका सुधार हो। इट इज नॉट पॉसिबल टू क्रिएट अ बेटर सोसाइटी इफ द यूथ इज ऑन द रॉन्ग पाथ। इट इज द वाटर व्हिच मेड देम कॉन्फिडेंट अबाउट देयर सिक्योर्ड एंड डिग्निफाइड फ्यूचर। जब लोगों के जीवन में पीने, सिंचाई और आजीविका के लिए स्वच्छ पानी आता है, तब उन्हें हताशा के कारण हिंसा या आपराधिक गतिविधियों का सहारा नहीं लेना पड़ता। इसके बजाय वे अपने और अपने प्रियजनों के बेहतर भविष्य के लिए अपना पूरा ध्यान और अपनी मेहनत केंद्रित करते हैं। जिस तरह वहाँ की शेरनी नदी और पार्वती नदी में बदलाव आया है, वो बदलाव कि आज वो कल कल करके बहने लगी जो सूखी पड़ी रहती थी। Water conservation has made the Chambal self-reliant. There are water sources in several places now. Arid land has become fertile. The ecosystem has become better. Society is becoming peaceful. Education, health, economy and employment have improved for the better. This prospering society is being molded in harmony with nature. ये काम अब कभी रुकेगा नहीं, सनातन होकर बढ़ता रहेगा, आगे चलता रहेगा। यही मेरे जीवन का संकल्प है और यही तरुण भारत संघ का संकल्प है और यही अब नए बने सुखाड़ बाढ़ विश्व जन आयोग का संकल्प है। And the objective of this vow is to bring peace in the world and happiness for every single living being in nature. जल उपलब्धता से पर्यावरणीय स्थिरता के बारे में नहीं है, यह शांति और समृद्धि के लिए जो अनुकूल परिस्थितियां होती हैं उनको बनाता है। संघर्ष और असुरक्षा के मूल कारणों को संबोधित करके हम आने वाली पीढ़ियों के लिए एक अधिक शांतिपूर्ण और सौहार्दपूर्ण समाज का मार्ग प्रशस्त करते हैं।